सेकंड। दवाई खा लो, खांसी उठ रही है। कहाँ चलेगा? ले, रुको जरा। नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे उतरो, उतरो नीचे। ले आप पी लो दवाई, दवाई पी लो, जैसे पूरी खांसी मिट जाएगी। अगर यहाँ घुस गए भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया? निकलो इधर, मतलब इधर निकलो। कुछ भी। डॉक्टर को बुलाने का है जो खांसी कैसे बैठे, जाती हो तब खांसी बैठेगी। ले बैठो इधर, कुर्सी पे बैठो, खांसी बैठेगी तब बैठो कुर्सी पे। अब खाओ। कहाँ चले गए? अबे साले, इधर पहुंच गए। उधर उधर नीचे आओ, नीचे आओ। जो खांसी का भी बैठेगी दवाई लो। इधर पहुंच गए। निकलो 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 कुर्सी पे बैठो, इस पे बैठो, पहले बैठो बैठो बैठो। अब खाओ दवाई। कंट्रोल हमें खांसी में है, तुम्हारी जो दवाई थी तो डॉक्टर को बुलाना खा रहे हो, ऐसे खांसी नहीं झेलेगी। ले पियो।